कानपुर में मेट्रो का कार्य चल रहा है। फुल गर्द गुबार उड़ रही है। आंख नाक कान गले वाले जो रोगी हैं वो अपनी सुरक्षा कैसे करें? मैं डॉक्टर राजेश कुमार वर्मा बोल रहा हूँ। मैं ईएनटी डिपार्टमेंट का एचओडी हूँ। और इस समय जो भीषण गर्मी पड़ रही है उसकी वजह से पहले तो डस्ट और ज़्यादा टेम्परेचर और अ, लोगों में ठंडे पानी की वजह से परेशानियां जो हो रही हैं उससे मरीज ज़्यादा आ रहे हैं। गर्मी की वजह से ठंडे पानी पीने से लोगों को गले में खराबी, फेरिंग्स में इन्फेक्शन, जुकाम और इस तरह की चीज़ें हो रही हैं। दूसरे छोटे बच्चे जो 10 से 12-14 साल के बच्चे हैं उनकी नाक सूख रही है और उसकी वजह से नाक में से ब्लड आना शुरू हो जा रहा है। उसके बच्चे ज़्यादा आ रहे हैं। क्या एहतियाती तरीके अपनाए जाएं? इस कड़कड़ाती गर्मी में धूप में ज़्यादा बाहर ना निकलें। और अगर धूप में निकलना ही है तो सर में कपड़ा बांध के निकलें और घर पहुंच के तुरंत बर्फ से सिकाई करें और ठीक से नाक और मुंह साफ करें। बहुत बहुत धन्यवाद। कानपुर में